अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई चैनल कुक विद शहनाज देसी स्टाइल। तो मैं लेके आई हूँ ज़बरदस्त सी रेसिपी जो बहुत ही झटपट बन जाएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिन लोगों ने कर लिया उनका शुक्रिया। तो सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सी का जार, उसमें डालेंगे हरी मिर्चें। तो मैं यहाँ पे सिर्फ हरी मिर्चें इसमें इस्तेमाल करूँगी, इसलिए मैं डाल रही हूँ। आप चाहें तो लाल मिर्च भी ले सकते हैं। तो 4 से 5 मैंने हरी मिर्चें ले ली हैं और एक जवे लहसुन को मैंने अच्छे से छील करके और इसमें डाल के इसको अच्छे से इस तरीके से पेस्ट बना लेंगे और इसको रख देंगे साइड में। और यहाँ पे चाहिए हमें पालक के पत्ते। तो पालक के पत्ते ये जो है ना, ये हमारे खेतों से आए हैं, तो इसीलिए बिल्कुल ताज़े ताज़े हैं और बहुत अच्छे अच्छे हैं। आप वैसे भी ले रहे हैं मार्केट से तो ज़रा देख के लीजिएगा। तो पालक के पत्तों को इस तरीके से हमने धो लिया है अच्छे से। अब इसको हम काट लेंगे। तो जो इसकी डंडी है इसको काट के निकाल देंगे। थोड़ी थोड़ी डंडी इसमें रखेंगे कि ये देखने में भी खूबसूरत लगे और इसको पकड़ के खाने में भी मज़ा आए। तो इस तरीके से सारे डंडियों को काट लेंगे और इसको हम अच्छे से पत्ते को साफ़ कर लेंगे, किसी भी साफ़ सुथरे कपड़े से पोंछ लेंगे। तो इस तरीके से मैंने एक एक पत्तियों को लेकर के और एक दुपट्टे से साफ़ कर लिया है इस पे का सारा पानी, कि जो भी हम इस पे जो बैटर हम बना रहे हैं उसको लगाएं तो उस पे वो टिक जाए, इसीलिए। तो मैंने यहाँ पे एक छोटी कटोरी से ले लिया है 1 कटोरी बेसन और 4 चम्मच मैंने ले लिया है कॉर्नफ्लावर, जो कि इसको बहुत ही अच्छे से कुरकुराहट देगा। यहाँ पे आपके पास कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप ले लीजिए यहाँ पे चावल का आटा। तो ये देख रहे हैं आप, यही वाला मैंने इस्तेमाल किया है। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ले लिया है हल्दी का पाउडर, आधा टेबल स्पून लिया है मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा सा मैंने ले लिया है ज़ीरे का पाउडर, थोड़ा सा बिल्कुल धनिया का पाउडर और थोड़ा सा ले लेंगे इसमें चाट मसाला, जिससे ये बहुत चटपटा लगेगा। और फिर इसमें ले लेंगे थोड़ा सा अजवाइन, जो रगड़ के डाल देंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसमें। और नमक डाल लेंगे इसमें स्वाद अनुसार। थोड़ा सा मैंने डाला है इसमें सफ़ेद वाला नमक जो रेगुलर वाला होता है, और थोड़ा सा काला नमक, उससे भी बहुत अच्छा सा इसमें टेस्ट आता है। और फिर इसमें डाल लेंगे हम थोड़ा सा हींग। आप हींग डालेंगे तो पाचन के लिए बहुत अच्छा होता है, हींग और अजवाइन। और जो हमने पेस्ट बना के तैयार किया था हरी मिर्च और लहसुन का, उसको हम इसमें डाल देंगे। 3 टेबल स्पून भर के मैंने इसमें डाल लिया है। और जो बच गया है उसको हम रख लेंगे चटनी में या ऐसे किसी चीज़ में इस्तेमाल इसका कर सकते हैं हम। तो सबसे पहले हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के यहाँ पे हम इसका एक पतला सा बैटर तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, बहुत ज़्यादा एकदम पतला भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको घोल रही हूँ। तो इस तरीके से मुझे लग रहा है कि ये बहुत अच्छे से स्मूथ नहीं हो पाएगा, तो मैं यहाँ पे इस तरीके से विस्कर की मदद से मैं इसको अच्छे तरीके से घोल लूँगी। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है और गाढ़ा तो नहीं होना चाहिए। इस तरीके से बैटर आपका रहे तो हमारा जो हम बनाने वाले हैं वो अच्छे से बन जाएगा। तो मैंने कढ़ाई में डाल दिया है सरसों का तेल, क्योंकि सरसों का तेल में जो बनाते हैं ना पकौड़े बेस्ट होते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक लिया है पालक का पत्ता और इसमें डाल दिया है मैंने, बैटर में डाल दिया है, डिप किया है इस तरीके से। और इसको झाड़ेंगे और तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका है तो उसमें हम डाल देंगे। इसमें यहाँ ये है कि आपको आँच को धीमा या मीडियम नहीं रखना है, तेज़ आँच पे ही आप इसको फ्राई करेंगे तो ये बहुत अच्छे से फ्राई हो जाएगा और कुरकुरा भी। हमेशा लगता है ना कि एक ही पकौड़े खा खा के, रमज़ानों में अक्सर ऐसा लगता है कि एक ही पकौड़े एक ही तरह के खा खा के जो हम जानते हैं बनाते हैं बोर हो गए हैं। तो इस तरीके से आप बनाएंगे थोड़ा थोड़ा अलग अलग कोई भी चीज़ या पकौड़े ही हो क्यों ना, तो अच्छा लगता है। तो इस तरीके से ये वाला आप अपने रूटीन में शामिल कीजिए, ये आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। और थोड़ी ही देर में ये देखिए किस तरीके से, इस तरीके से कलर आ गया और ये बहुत कुरकुरा भी है। तो इसको हमने निकाल लिया, तेल को अच्छे से साफ़ कर लिया और फिर इसमें डाला दूसरा वाला बैच। ऐसे ही करके हम सारे पकौड़ों को अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। बिल्कुल टाइम नहीं लगता है, तुरंत हो जाता है और बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। आप चाहें तो इसका चाट भी बना सकते हैं, या कोई भी चाट बना रहे हैं तो उसके ऊपर इसको ऐसे क्रम करके उसको डाल भी सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ये पकौड़े लगते हैं और किसी के ऊपर गार्निशिंग करने के लिए क्रम करके भी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप, मैंने सारे पकौड़े बना के तैयार कर लिए हैं। बहुत ही ज़्यादा कुरकुरे हैं ये। तो इस तरीके से मैंने बना लिया है। मैं इसको इस तरीके से सर्व करना है, मैं आपको दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ले ली है वो ग्रीन वाली चटनी मैंने बनाई थी और उसको मैं यहाँ पे
इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा दही और दही के साथ इसको हम इस तरीके से मिक्स कर देंगे। कि इस तरीके से मिक्स करेंगे तो ऐसे देख रहे हैं कितना सुंदर लग रहा है दोनों कलर मिक्स होके। और ऐसे फिर बीच में चटनी और दही है मिक्स हो चुका है और चारों तरफ से इस तरीके से पकौड़े रख देंगे। मतलब खाने वाले भी देख के खुश हो जाएंगे, खाने से पहले ही देख करके। थोड़ा सा फिर चटनी को डाल देंगे, आप चाहें तो चटनी को थोड़ा और पतला करके डालिएगा। और फिर जो पकौड़े का क्रम जो हमने तोड़ा था उसको यहाँ पे ऐसे डाल देंगे। थोड़ा सा पकौड़े में ये चटनी को और दही को वैसे करके और फिर खाएंगे, आहा बहुत मज़ा आएगा। आप लोग भी ज़रूर बनाइए। आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।